जी वेलकम बैक। हमारा जो है वो टाइपिंग का टेस्ट जारी है किड्स के अबाउट। यहाँ पर दूसरा स्टूडेंट मेरे पास है मोहम्मद अहमद असगर। मोहम्मद अहमद असगर जो है वो 6ठी क्लास का स्टूडेंट है और जो है वो 11 साल इसकी एज है। अभी जो है वो इब्तदाई टेस्ट है अहमद का भी टाइपिंग से अबाउट। अहमद FJD के बेटा ठीक है, FJD के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप रेडी होंगे आप अपनी टाइपिंग जो है वो स्टार्ट कर देंगे। यहाँ पर बोर्ड आपके पास आ गया है। नॉर्मल को तब्दील करके मैं लॉन्ग पैराग्राफ का इंतखाब कर लेता हूँ और अब अगर आप रेडी हैं तो लिखना स्टार्ट कर दें। शाबाश अहमद। बरस पीछे हो जाओ थोड़ा सा ताकि अहमद को जो है वो देखने में आसानी रह सके। ठीक है, अहमद स्लो तो जा रहा है लेकिन चलो जिंदा रेस। शाबाश अहमद, कैरी ऑन। इसके बाद अबील की बारी होगी। बुक बनी है बेटा, बिल्कुल नहीं, बुक पढ़ी हुई है, वही आप ले लेना। हाँ नई बुक भी आपको मिल जाएगी। कौन सी बड़ी बुक? हाँ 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 वो मिलती है आपको, वो मैं मिलती है। ना दोबारा खोल के दो। और हारस आ जाओ, आप भी, आपका भी टेस्ट है। पैसे मुझे देने हैं बताया। अहमद को डिस्टर्ब ना करे कोई भी बच्चा। अहमद बड़ा ज़रूरी काम कर रहा है, टाइपिंग कर रहा है अहमद अभी। बस 50 रुपये दिए थे मैंने आपको, 100 दिया। वेरी गुड, शाबाश शाबाश। आप छोटे बच्चे हैं, आपकी स्पीड तो जो है वो बाकी बच्चों सभी से अच्छी होनी चाहिए। शाबाश। जी वेरी गुड। मोहम्मद अहमद का टेस्ट जो है वो क्लियर हो चुका है। आपकी टोटल स्पीड जो है वो 23 वर्ड पर मिनट आई है। 2 मिनट 36 सेकंड के अंदर आपने पूरा पैराग्राफ कंप्लीट किया है। 14 मिस्टेक आपने इसमें की हैं, इसलिए आपका नंबर कोई नहीं कटेगा। आपकी स्पीड टोटल 23 वर्ड पर मिनट बनती है। ठीक है जी, अहमद का जो टेस्ट हो चुका है। अहमद के बाद कौन सा बच्चा है जी वो आ जाए।